بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربك الأكرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. السلام علیکم اسٹوڈینٹس, وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ اور کلاس ود دا نیم آف اللہ ہو از دا موسٹ بینیفیشل اینڈ مرسیفل. دس از کلاس 5 اینڈ دا پیریڈ از سوشل سائنس. ان آور پریویس ویڈیو, ویڈیو نمبر 1, وی ہیو ریویو دا چیپٹر نمبر 1 اینڈ چیپٹر نمبر 3. ناؤ ان دس ویڈیو وی ول ریویو دا چیپٹر نمبر 5 اینڈ ریڈ اینڈ ایکسپلینیشن آف چیپٹر نمبر 8, دا وار آف انڈیپینڈنس. ٹھیک ہے, چیپٹر نمبر 5 از ان مڈ ٹرم کانٹینٹ, جو ہم نے کلاس میں بھی کمپلیٹ کیا تھا اینڈ اس کے بارے میں میں نے ایکسپلینیشن بھی دی تھی. ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ریویو آف چیپٹر نمبر 5 فرسٹ, دین آئی ول ایکسپلین دا چیپٹر نمبر 8. ٹھیک ہے, اٹ از ان فائنل ٹرم کانٹینٹ. تو فرسٹ کم ٹو دا چیپٹر نمبر 5. چیپٹر نمبر 5 از اور ورلڈ, جیسا ہم یہاں دیکھ رہے ہیں آن دا بورڈ. ٹھیک ہے, اٹ از دا میپ آف اور ورلڈ. ورلڈ کیا ہے, دنیا کا ایک پلانٹ ہے نا, ایک پلانٹ ہے, ارتھ ہے جہاں پہ ہم رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ورلڈ کو ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے کانٹیننٹ اینڈ اوشینس میں. کانٹیننٹس آر دا لارج پارٹ آف ایریا آف لینڈ. ٹھیک ہے, زمین کا جو حصہ ہے وہ کیا کہلاتا ہے, کانٹیننٹ. لینڈ یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ کہ لینڈ پارٹس کو ڈیوائڈیڈ کیا گیا ہے کانٹیننٹس کے اندر. دیئر آر 7 کانٹیننٹس. ٹھیک ہے, کون کون سے کانٹیننٹس ہیں, نارتھ امیریکا, 7 کانٹیننٹس ہیں. تو فرسٹ از نارتھ امیریکا, یہ ورلڈ ہے. ٹھیک ہے, ہمیں پتہ ہے کہ یہ جیسے یہ لینڈ ہے تو آؤٹ سائڈ جو لینڈ کے ایریاز ہوتے ہیں وہ اوشینس ہیں, سمندر ہیں. تو 5 اوشینس اینڈ 7 کانٹیننٹ, 5 اوشینس اینڈ 7 کانٹیننٹ, 1 by 1. ٹھیک ہے, نارتھ امیریکا نمبر 1, نارتھ امیریکا نمبر 2, ساؤتھ امیریکا اینڈ دس از ایشیا نمبر 3, ایشیا نمبر 4, یورپ نمبر 5, افریقہ رائٹ, نمبر 6, اوشینیا, دس از اوشینیا اینڈ نمبر 7, انٹارکٹیکا. انٹارکٹیکا از ان دا ساؤتھ پول. انٹارکٹیکا جو کانٹیننٹ ہے وہ کس طرف ہے, ساؤتھ پول کی طرف ہے. ٹھیک ہے, اب ان کو ڈیوائڈ کیسے کیا گیا, ورلڈ کو ڈیوائڈ کیسے کیا گیا ہے, نارتھ پول اوپر جو ایریا سے آپ کو پتا ہے, نارتھ, ساؤتھ, ایسٹ اینڈ ویسٹ. ٹھیک ہے, جو سینٹر لائن ہے اسے ہم کہتے ہیں اکویٹر. تو یہ جو ساری لائنز ہیں یہ کہلاتی ہیں امیجنری لائنز. اکویٹر ہے رائٹ, سب سے نیچے کون سی, کسے ہم کیا کہتے ہیں, کیا نام دیتے ہیں, ساؤتھ پول, اور یہاں پہ ہے نارتھ پول. اکویٹر, ساؤتھ پول اینڈ نارتھ پول. نارتھ پول کی طرف جو کانٹیننٹ ہوں گے اور ساؤتھ پول کے پاس جو کانٹیننٹ ہوں گے یہ کولڈ کانٹیننٹس ہیں, کولڈ ایریاز کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ جتنے بھی کنٹریز ہوں گے وہ کیسے ہوں گے, کولڈ ہوں گے. جبکہ اکویٹر پہ جو کنٹریز ہوں گے, کانٹیننٹس ہوں گے, وہ ہاٹ ہوں گے, کیونکہ اکویٹر جو ہے ڈائریکٹ اس پہ کیا پڑتی ہے, سن لائٹ پڑتی ہے ڈائریکٹ. تو یہاں کے جو اکویٹر کے پاس جو کانٹیننٹ ہوں گے وہ کیسے ہوں گے, ہاٹ ہوں گے. فار ایگزامپل یہ آپ کے پاس کیا ہے, سن. ٹھیک ہے نا, تو یہاں سے جو بالکل سن کے پاس جو سینٹر لائن جا رہی ہے وہ جیسے اکویٹر پہ جا رہی ہے, تو یہاں پہ آ گیا آپ کا یہ نارتھ پول اینڈ دس از دا ساؤتھ پول. نارتھ پول اینڈ ساؤتھ پول کی وجہ سے لائٹس کیا ہوتی ہے, وہ پورے اطراف میں پھیل جاتی ہے. جبکہ اکویٹر پہ لائٹ کیا ہو رہی ہے, جو سن لائٹ ہو رہی ہے, سن ریز ہو رہی ہیں, وہ کیا ہو رہی ہیں, بالکل
गैदर हो जाती हैं, जमा हो जाती हैं। तो इसीलिए इक्वेटर पे जो इतने भी कॉन्टिनेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, हॉट होते हैं, जबकि नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल पे जितने भी कॉन्टिनेंट्स होंगे, जिस ऊपर की तरफ के जितने भी कॉन्टिनेंट्स होंगे वो कैसे होंगे, कोल्ड होंगे, कोल्ड कॉन्टिनेंट्स होंगे। ठीक है, अच्छा ओशियंस कौन कौन से हैं, ठीक है ना। अभी हमने देखा था यहाँ पे फाइव ओशियंस के नेम, अब ओशियंस को किस तरीके से डिवाइड किया गया, ओशियंस कहाँ कहाँ हैं, एंटार्क्टिका, जैसे यहाँ पे कॉन्टिनेंट है एंटार्क्टिका, तो यहाँ पे एंटार्क्टिका से थोड़ा ऊपर है साउदर्न ओशियन, ठीक है, साउदर्न ओशियन। इसके बाद पैसिफिक ओशियन, पैसिफिक ओशियन जो है यहाँ इस साइड पे, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की साइड पे कौन सा ओशियन आ रहा है, पैसिफिक ओशियन। सेंटर में पैसिफिक अटलांटिक ओशियन है, राइट। इसके बाद इंडियन ओशियन यहाँ पे आ जाता है, इंडियन ओशियन। कितने ओशियंस होते हैं, नंबर वन, नंबर टू अटलांटिक, इंडियन एंड साउदर्न, फोर ओशियंस हो गए। लास्ट है आर्कटिक ओशियन, जो है नॉर्थ पोल के ऊपर, नॉर्थ अमेरिका के उस साइड पे जो ओशियन है वो है आर्कटिक ओशियन। सही, इस तरह से ओशियंस को डिवाइड किया गया है, नेम दिए गए हैं ओशियंस को, फाइव ओशियंस हैं। ये आपको मेमोराइज करने हैं सारे नेम, कॉन्टिनेंट के नेम आपको मेमोराइज होने चाहिए और ओशियंस के नेम भी आपको मेमोराइज होने चाहिए। कौन कौन से कॉन्टिनेंट हैं एक बार और देख लेते हैं, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ठीक है, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, एंटार्क्टिका एंड ओशिनिया। तो दीज आर द सेवन कॉन्टिनेंट्स। एंड ओशियंस कौन कौन से, आर्कटिक ओशियन, पैसिफिक ओशियंस, एटलांटिक ओशियंस, इंडियन ओशियन एंड साउदर्न ओशियन। तो दीज आर फाइव ओशियंस, ठीक है। ओशियंस क्या है, लार्ज पार्ट ऑफ वाटर बॉडीज, ठीक है, पानी का जो बड़ा हिस्सा है वो क्या कहलाता है, ओशियंस कहलाता है। इसके बाद इन्हीं ओशियंस को डिवाइड कर दिया गया है सीज के अंदर, समंदर के अंदर, ठीक है। अब हम जब देखते हैं कि यहाँ पे अफ्रीका है, ये इंडिया है, और इंडिया के साथ ही हमें पता है कि पाकिस्तान भी है। आपने सुना होगा कि पाकिस्तान इज ऑन द कोस्ट ऑफ अरबियन सी, पाकिस्तान की जो कोस्ट है वो अरबियन सी कहलाती है, ठीक है। और बेसिकली ओशियन कौन सा है, इंडियन ओशियन है, और कोस्ट कौन सी है, वो अरबियन सी है। तो इसी तरह से डिफरेंट टाइप्स के सीज हैं, मतलब ओशियंस को जो है डिवाइड कर दिया गया है सीज के अंदर, ठीक है। उसको हम आगे फर्दर अपनी आप एटलस की बुक में सीज के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी आपने देखे कॉन्टिनेंट एंड ओशियंस, राइट। इसी को देखते हुए आपको एक एक्टिविटी भी करनी है पेज नंबर 49 पे, जो कि इसके क्वेश्चन आंसर कुछ ऐसे हैं, फाइंड पाकिस्तान ऑन द मैप। सबसे पहले आपको मैप में पाकिस्तान को फाइंड आउट करना है और बताना है कि पाकिस्तान किस कॉन्टिनेंट में, विच कॉन्टिनेंट इज इट इन। तो आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये मैप जो बना हुआ है, इंडिया के साथ इसको ज्वाइन करके बनाए ना, तो यहाँ पे ही पाकिस्तान है, इंडिया एंड पाकिस्तान आपको पता है पहले एक ही थे, तो यहाँ पे आपके पास पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान हम इसका आंसर क्या लिखेंगे, पाकिस्तान इज इन एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम द ओशियन क्लोजेस्ट टू पाकिस्तान, पाकिस्तान के करीब कौन सा ओशियन है, तो इंडियन ओशियन, इंडियन ओशियन इज क्लोजेस्ट टू पाकिस्तान। नंबर थ्री, नेम द कॉन्टिनेंट्स टू द साउथ ऑफ यूरोप, यूरोप के साउथ पे कौन कौन से कॉन्टिनेंट है। साउथ पोल आपने देखा नीचे की तरफ साउथ पोल कहलाता है, और ऊपर वाला साइड जो है वो नॉर्थ पोल है, तो साउथ यूरोप यहाँ पे है, ठीक है। तो यूरोप के बाद है अफ्रीका, साउथ पोल पे एंड एंटार्क्टिका। तो इसमें आंसर में आप क्या लिखेंगे, एंटार्क्टिका एंड अफ्रीका आर इन द साउथ ऑफ यूरोप, ठीक है। नेम द टू कॉन्टिनेंट्स टू द ईस्ट ऑफ अफ्रीका, अब अफ्रीका के ईस्ट में कौन से टू कॉन्टिनेंट्स आपको नजर आ रहे हैं, अफ्रीका यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है, ईस्ट साइड, ये ईस्ट साइड है, तो ईस्ट साइड पे कौन कौन से कॉन्टिनेंट नजर आ रहे हैं आपको, ओशिनिया एंड एशिया, ठीक है। तो ये जो दोनों कॉन्टिनेंट हैं वो ईस्ट साइड पे, तो आप क्या लिखेंगे, एशिया एंड ओशिनिया आर ऑन द ईस्ट साइड ऑफ अफ्रीका, ठीक है। नेक्स्ट है, लिस्ट द कॉन्टिनेंट्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, अब आपको इन्हीं कॉन्टिनेंट्स की जो है लिस्ट बनानी है अल्फाबेटिकल ऑर्डर्स के अंदर बनानी है। तो अब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अगर हम ये लिस्ट बनाएंगे तो सबसे पहले हमें कौन सा नेम लिखना है, सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा अफ्रीका, ठीक है, क्योंकि हम जैसे अफ्रीका भी ए से आ रहा है, एशिया भी ए से आ रहा है, और एंटार्क्टिका भी ए से आ रहा है, ठीक है ना। लेकिन हमें यहाँ पे सेकंड वर्ड को देखना पड़ेगा, फिर आप फर्स्ट लेटर तो ए है, तो सेकंड लेटर है एफ, यहाँ पे एस है और यहाँ एन है, तो एफ पहले आता है। तो अफ्रीका नंबर वन पे हम अगर हम इन्हें अल्फाबेटिकल ऑर्डर में करेंगे
अफ्रीका, एशिया, एंटार्क्टिका, यूरोप, ठीक है, इसके बाद आ जाएगा नॉर्थ अमेरिका, फिर ओशिनिया एंड लास्ट में आ जाएगा आपके पास साउथ अमेरिका। तो ये हमने इसको किस में कर दिया, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कर। इसके बाद नेक्स्ट, डू यू नो द नेम्स ऑफ एनी कंट्रीज इन द नॉर्थ अमेरिका। अब आपको नॉर्थ अमेरिका के अंदर किसी भी कंट्रीज के नेम बताने, तो नॉर्थ अमेरिका के अंदर जो थ्री मेन कंट्रीज हैं वो कौन कौन से हैं, कैनेडा, यूएसए एंड मैक्सिको, थ्री लार्ज कंट्रीज ऑफ नॉर्थ अमेरिका जो आपने अभी अपने एटलस की बुक में भी पढ़े होंगे, तो आप उनके नाम इजीली लिख सकते हैं। ये जो ऊपर वाला हिस्सा है पूरा वो कैनेडा है, ठीक है ना। नॉर्थ अमेरिका में थ्री लार्ज सिटीज़ हैं, बाकी जो छोटे छोटे उसमें आइलैंड मौजूद है। तो नॉर्थ अमेरिका में आप ऊपर वाला हिस्सा क्या है, ये कैनेडा, साउथ अमेरिका, यूएसए, कैनेडा एंड मैक्सिको, ठीक है। तो तीनों पार्ट, तीनों कंट्रीज़ के नेम आप इस आंसर में लिख देंगे। नेक्स्ट, लिस्ट फाइव कंट्रीज इन एशिया नॉट इंक्लूडिंग पाकिस्तान। अब आपको बताना है एशिया के अंदर मौजूद पांच कंट्रीज़ के नाम, तो आप एक पाकिस्तान को हटा के आपने पांच कंट्रीज़ के नाम बताने। तो आप लिख सकते हैं इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, चाइना, ठीक है। इस तरह से आप पूरे फाइव कंट्रीज़ के नाम लिख देंगे। यहाँ पे आपके पास ये एक्टिविटी थी पेज नंबर 49। वर्ल्ड मैप आपको इजीली समझ आ गया होगा, फाइव ओशियंस हैं, सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं, इसे आप याद रखेंगे। कॉन्टिनेंट्स क्या होते हैं, आ कॉन्टिनेंट इज अ लार्ज एरिया ऑफ लैंड। कॉन्टिनेंट की डेफिनेशन क्या है, कॉन्टिनेंट्स आर द लार्ज एरिया ऑफ लैंड। एंड व्हाट आर द ओशियंस, ओशियंस की डेफिनेशन क्या है, ओशियंस आर लार्ज बॉडीज ऑफ वाटर, ठीक है, ओशियंस आर द लार्ज बॉडीज ऑफ वाटर। एंड व्हाट आर द सीज, द ओशियंस आर डिवाइडेड इंटू स्मॉलर एरियाज कॉल्ड सी। ओशियंस को जो स्मॉलर एरियाज में डिवाइड किया गया है वो सी कहलाता है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास जो वर्ल्ड क्लाइमेट आ जाता है उसके अंदर है कि डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड हैव डिफरेंट क्लाइमेट। तभी मैंने आपको बताया कि दुनिया के अंदर जितने भी कंट्रीज हैं सबका क्लाइमेट डिफरेंट है, और क्लाइमेट के डिफरेंट होने की वजह क्या है कि उनकी पोजीशंस सारे एक साथ तो है नहीं, ठीक है ना। तो किसी के पास सनलाइट आ रही है, कहीं पर सनलाइट नहीं आ रही, तो जहाँ सनलाइट ज़्यादा आएगी, सनरेज ज़्यादा आएगी, वहाँ के जो कॉन्टिनेंट्स होंगे वो हॉट कहलाएंगे, और जहाँ सनरेज ईजिली नहीं जा सकेगी वो एरियाज कोल्ड कहलाएंगे। तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे जितने भी एरिया होंगे वो कोल्ड हैं, और इक्वेटर पे जितने भी होंगे वो कौन से हैं, वो उन्हें हम कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा हॉट एरिया है। जैसे कि अब यहाँ इक्वेटर के ऊपर आपको नज़र आ रहा है कौन कौन से कॉन्टिनेंट नज़र आ रहे हैं, साउथ अमेरिका भी थोड़ा सा और अफ्रीका भी है, ठीक है। तो अफ्रीका, साउथ अमेरिका एंड द ओशिनिया, ठीक है, ये जो एरियाज हैं ये ज़्यादातर मोस्टली कैसे होते हैं, हॉट एरियाज होते हैं। तो क्लाइमेट्स की जो डिफरेंट टाइप्स हैं वो हैं पोलर, टेम्परेट, एरिड, ट्रॉपिकल, मेडिटेरेनियन एंड माउंटेन्स, ठीक है ना। यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाइमेट्स हैं वो आप अपनी बुक में भी देख सकते हैं, पेज नंबर 49। ठीक है, आपको यहाँ पे क्लाइमेट्स की सारी डेफिनेशंस जो हैं वो याद करनी, मेमोराइज करनी। अभी मैं वन बाय वन सारे क्लाइमेट्स आपको बताती हूँ कि कौन कौन से क्लाइमेट्स। ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि इक्वेटर, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर जो एरियाज होते हैं वो किस तरह के होते हैं। अच्छा, इससे रिलेटेड एक और एक्सरसाइज है, पेज नंबर 50। नेम द क्लाइमेट टाइप्स फाउंड इन दीज प्लेसेज। अफ्रीका और यूरोप में उन्होंने पूछा था कि कौन से क्लाइमेट होते होंगे, अफ्रीका यहाँ है और यूरोप की पोजीशन यहाँ है, ठीक है। तो अभी हम जब क्लाइमेट पढ़ेंगे तो आप इन सारी पोजीशंस को सही से देखेंगे, इन्हें आपको याद होना चाहिए कौन सी पोजीशन किस साइड पे मौजूद, तो इसके बाद आप इजीली क्लाइमेट्स को डिफाइन कर सकेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्लेन इन योर ओन वर्ड्स व्हाई प्लेसेस ऑन द इक्वेटर हैव अ हॉटर क्लाइमेट देन द पोल्स। अभी मैंने आपको बताया इसका आंसर कि इक्वेटर पे जो क्लाइमेट है वो हॉटर क्यों है, क्योंकि यहाँ पे सन रेज डायरेक्टली आती हैं, जबकि जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे जो कॉन्टिनेंट्स हैं यहाँ पे सन रेज क्या होती है, स्प्रेड हो जाती हैं, फैल जाती हैं, ठीक है। इसके बाद है नेम द कॉन्टिनेंट्स दैट द लाइन ऑफ द इक्वेटर पासिस थ्रू। उन कॉन्टिनेंट्स का नाम बताना है जिस पे ये इक्वेटर की लाइन पास हो रही है। साउथ अमेरिका है, ठीक है, अफ्रीका है एंड ओशिनिया। तो इनसे जो लाइन जो ये पास हो रही है वो कौन कौन से कॉन्टिनेंट से पास हो रही है, साउथ अमेरिका से, अफ्रीका से एंड ओशिनिया, राइट। अब हम यहाँ पे देखते हैं इसके बाद के वर्ल्ड क्लाइमेट्स, क्लाइमेट्स की टाइप्स कौन कौन सी हैं। समर, कोल्ड विंटर्स एंड मिड समर। ये कहलाता है टेम्परेट, सही। आपको ये डेफिनेशंस याद करनी है एमसीक्यूज़ के लिए। एमसीक्यूज़ में लिखा हुआ आ सकता है कि देश इज़ वेरी कोल्ड एंड ड्राई ऑल एयर, तो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा कि यहाँ पे कौन सा क्लाइमेट लिखेंगे आप, पोलर है, टेम्परेट है, इसीलिए आपको ये अच्छे तरीके से मेमोराइज करना है। नेक्स्ट है एरिड,
एरिड कैसा क्लाइमेट होता है? एरिड हॉट एंड ड्राई ऑल एयर, हॉट एंड ड्राई ऑल एयर, राइट। नेक्स्ट है ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल है हॉट एंड वेट ऑल एयर, ठीक है, हॉट एंड वेट मतलब यहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, वेट का मतलब है कि ह्यूमिडिटी, जैसे आजकल जो वेदर चल रहा है, क्लाइमेट चल रहा है, इसमें आपको फील हो रही होगी ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो वेट इसे कहते हैं कि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो तो वो वेट कहलाता है। और ड्राई जब होता है, जब आपने देखा होगा सर्दियों में अक्सर जो हमारी स्किन पर ड्राइनेस आ जाती है, तो वो हम कह रहे होते हैं ना ड्राई क्लाइमेट है, ड्राई वेदर है, तो इसे हम कहते हैं ड्राई। नंबर फाइव है मेडिटेरेनियन, हॉट ड्राई समर्स एंड मिल विंटर्स, एंड लास्ट माउंटेन्स। माउंटेन्स आर वेरी कोल्ड ऑल एयर, ठीक है। माउंटेन्स जो होते हैं वो कोल्ड ही रहते हैं, जितने भी माउंटेन साइड्स हैं आपको हमेशा वो कोल्ड ही मिले, कहीं भी आप माउंटेन्स पे चले जाएं, ठीक है, वहाँ का जो वेदर होता है वो हमेशा, क्लाइमेट जो होता है वो हमेशा कैसा होता है, कोल्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ भी आपके पास सिक्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाइमेट है, पोलर, टेम्परेट, एरिड, ट्रॉपिकल, मेडिटेरेनियन एंड माउंटेन्स, ठीक है। इनके सारे आपको डेफिनेशंस याद होने चाहिए। अगर लिखा हुआ है एमसीक्यूज में डिश इज हॉट एंड ड्राई ऑल एयर, तो आप वहाँ पे लिख देंगे एरिड, एरिड इज हॉट एंड ड्राई ऑल एयर, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 49 पे यहाँ पे आपको डिफ्रेंशिएट भी करके बताया गया कि कौन से कंट्री में कौन सा क्लाइमेट होता है। पेज नंबर 49 आप इसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको डिफरेंट कलर से क्लाइमेट को डिफ्रेंशिएट कर दिया गया है, ब्राउन, येलो, ग्रीन, ब्लू, तो यहाँ से हर क्लाइमेट को डिफ्रेंशिएट किया गया है। आप अगर पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं कि पाकिस्तान का क्लाइमेट कैसा है, तो पाकिस्तान का जो मोस्टली क्लाइमेट होता है वो कैसा होता है, एरिड, हॉट होता है, ठीक है ना। इसमें जो शो किया गया है वो एरिड एंड ट्रॉपिकल को शो किया गया, ठीक है, हॉट है, ड्राई है एंड वीट पे। तो यहाँ पे कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जो हॉट हैं, कुछ पार्ट कैसे हैं उसके ड्राई हैं, और कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे वेट मतलब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती। इसी तरह से जो एंटार्क्टिका है उसको ब्लू कलर से शो किया गया, इट्स मीन दैट के ब्लू कलर जो है वो पोलर को शो कर रहा है। पोलर का जो मतलब क्या है, पोलर का वेरी कोल्ड, ठीक है, जो जितने भी एंटार्क्टिका के पास जितने भी मतलब ये पूरा कॉन्टिनेंट कैसा है, वेरी कोल्ड है, मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। आपने देखा होगा एंटार्क्टिका, यहाँ पे ऑल टाइम स्नो रहती है। तो ये थे आपके पास वर्ल्ड क्लाइमेट। अच्छा, इसके बाद आपके वर्ल्ड को डिवाइड कर दिया गया है थ्री इमेजिनरी लाइंस के अंदर, लॉन्गिट्यूड, लेटीट्यूड एंड इक्वेटर। भाई इनको डिवाइड करने की वजह क्या है, रीज़न क्या था, वर्ल्ड को डिवाइड क्यों करना पड़ा। ठीक, सेंटर पार्ट क्या है इसका, इक्वेटर। हमने सेंटर पार्ट को क्या नाम दिया था, इक्वेटर, ठीक है। ये है इमेजिनरी लाइंस जो कि डिवाइड कर रही है नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है, हाफ में डिवाइड कर रही है, हाफ वे में डिवाइड कर रही है किसको, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल को डिवाइड करिए। तो ये जो है ये इमेजिनरी लाइन है, इक्वेटर क्या कहलाती है, इमेजिनरी लाइन। जितनी भी इसमें वर्ल्ड को डिवाइड की गई है वो इमेजिनरी लाइंस हैं, जाहिर सी बात है वर्ल्ड के ऊपर लाइंस तो ड्रॉ नहीं कर सकते, तो दीज ऑल आर इमेजिनरी लाइंस। इक्वेटर के बाद नॉर्थ पोल, साउथ पोल, राइट। तो यहाँ पे मैंने दो हिस्सों में आपको वर्ल्ड क्यों समझा रही हूँ, एक में आपको बता दी लॉन्गिट्यूड, लाइन्स ऑफ लॉन्गिट्यूड एंड लाइन्स ऑफ लेटीट्यूड, ठीक है। जो लॉन्गिट्यूड की जो लाइन है वो पहले लेटीट्यूड देख लेते हैं, लेटीट्यूड की जो लाइन है वो ईस्ट टू वेस्ट जा रही है, लाइन्स ऑफ लेटीट्यूड, ठीक है, इस तरह से जाएंगी वो, दीज आर द लाइन्स ऑफ लेटीट्यूड। नॉर्थ टू साउथ पोल में जो ये लाइंस आपको नज़र आ रही हैं, तो लाइंस ऑफ लेटीट्यूड मेजर नॉर्थ टू साउथ पोजीशंस, ठीक है, बिटवीन द पोल्स। इसके बाद लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड जो है वो आप देखें, आप एक पॉइंट्स पे आके मिल जाती हैं, ठीक है, दीज आर द लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड।
ये एक पॉइंट पे आके क्या हो रही है, मिल रही हैं, और यहाँ जो लेटीट्यूड्स की लाइन है ये मिल नहीं रही हैं, तो ये पैरेलल लाइंस है। लाइंस हमेशा याद रखिएगा, लाइंस ऑफ लेटीट्यूड आर पैरेलल, ठीक है, और दीज ऑल आर द इमेजिनरी लाइंस, ये पैरेलल लाइंस है, राइट। ये जो है लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड, ये पैरेलल नहीं है, ये यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, एक साइड पे आके क्या हो रही है, मिल रही हैं, नॉर्थ पोल पे आके क्या हो रही है, एक दूसरे से मिल रही हैं, तो ये पैरेलल नहीं है। लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड, तो इनको लाइंस में डिवाइड करने का मकसद क्या था, इससे क्या फ़ायदा होता है, इससे ये फ़ायदा होता है कि प्लेसेस का पता चल जाता है। जैसे आप देखते हैं ना, मैप लगा हुआ होता है, डिस्टेंस बता रहा होता है, और सेकंड ये कि उसकी पोजीशन बता रहा होता है कि कौन सा कंट्री किस जगह पे है, तो इस तरीके से डिवाइड कर दिया गया है। तो जब हम देखते हैं तो लिखा हुआ आ रहा होता है कि नॉर्थ साइड, नॉर्थ एंड साउथ साइड, या ईस्ट और नॉर्थ साइड, इस तरह से आपको डायरेक्शंस शो की गई होती है। तो डायरेक्शन डायरेक्शन जब भी शो होगी ना, जब ये लाइंस होंगी, तो वर्ल्ड में जितनी भी हमने यहाँ पे इमेजिनरी लाइंस बना दी गई हैं, ताकि जब भी हमें कोई रास्ता ढूंढना हो, किसी और कंट्री जाना हो या किसी और जगह जाना हो, तो हम इजीली उसे देख सकें, ठीक है ना, मैप में इजीली हम जगह को फाइंड आउट कर सकें इन लाइंस की हेल्प की वजह से, लाइंस की मदद की वजह से, ठीक है। जैसे आपके पास पेज नंबर 52 पे ये एक्टिविटी थी, इसके अंदर लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड एंड लेटीट्यूड को ही देखते हुए क्या किया गया, पूरे वर्ल्ड को डिवाइड किया गया है, और उनमें जो प्लेस वर्ल्ड को डिवाइड करके उनकी जो प्लेसेज है वो आप इजीली बता सकते हैं कि साउथ साइड पे कौन सा कंट्री है, ईस्ट साइड पे क्या है, पाकिस्तान कौन सी साइड पर है, और पाकिस्तान में और जो दूसरे कंट्रीज़ हैं वो किस साइड पर। जैसे आपने देखा होगा कि एक मेजर करने के लिए आपकी गाड़ी में भी लगा हुआ होता है, आप मैप ऑन करते हैं तो आपको वो डायरेक्शंस इजीली बता रहा होता है कि आप नॉर्थ लीजिए, राइट लीजिए, इस तरह से आपको डायरेक्शंस आ रही होती है। तो यही डायरेक्शंस हैं, इन्हीं डायरेक्शंस की वजह से हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं प्लेसेस ऑन द मैप, ठीक है, जगहों को हम प्लेसेस को इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं बिकॉज ऑफ दीज लाइन। तो ये कौन सी लाइन्स है, लाइन्स ऑफ लेटीट्यूड, लाइन्स ऑफ लॉन्गिट्यूड एंड इक्वेटर। तो ये कौन सी लाइन्स है, याद रखिएगा, दीज आर द इमेजिनरी लाइन्स, ठीक है, हमने इमेजिनरी लाइन्स बनाई हैं ताकि हम प्लेसेस को इजीली फाइंड आउट कर सकें ऑन द मैप, मैप पे इजीली प्लेसेस को फाइंड आउट करने के लिए इन लाइन्स को बनाया गया है, सही है, ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा, अब इन्हीं लाइन्स की मदद से टाइम जोन जो है पूरी दुनिया का क्या है, वो डिफरेंट है, कहीं 12 बज रहे हैं, कहीं सुबह हो रही है, कहीं रात हो रही है, ठीक है, क्योंकि हर जगह पे सूरज की सनलाइट एक वक्त में तो नहीं पहुंच सकती। आपको पता है कि आपकी जो अर्थ है वो क्या होती है, स्पिन होती है, अर्थ के स्पिन होने की वजह से जो सनलाइट है वो कभी किसी किसी एरिया में आती है, कभी किसी प्लेस पे आ रही होती है, तो जो टाइम जोन है वो हर जगह का क्या हो जाता है, डिफरेंट है, चेंज होता रहता है, सही है। जैसे कि अभी हमने ये वाले इसमें देखते हैं कि जो पर्टिकुलर जैसे होता है ना प्लस 5 का नेम GST के साथ प्लस 5 लिखा हुआ आ रहा होता है इस्लामाबाद, तो मेन जो उन्होंने लिखा हुआ है वो लंदन से मेजर करा हुआ है टाइम जोन को, ठीक है। तो रशिया और USA जो हैं वो लार्ज कंट्रीज हैं, ठीक है, दे ईच हैव 9 ऑफ डिफरेंट टाइम जोन्स, तो हर जगह का टाइम जोन्स क्या होगा, डिफरेंट होगा, टाइम का फ़र्क आएगा। जैसे आप दुबई में भी देखते हैं और पाकिस्तान में भी देखते हैं तो 1.5 घंटे का फ़र्क आ जाता है, सऊदी अरब और पाकिस्तान में फ़र्क आ जाता है, इस तरह से हर कंट्रीज़ में टाइम का क्या होता है, फ़र्क होता है। चाइना है और पाकिस्तान है, तो चाइना और पाकिस्तान में भी 5 आवर्स का डिफरेंस है, सही है। तो इस तरह से टाइम जोन को डिवाइड कर दिया गया है, जो सब चाइना जो कि बहुत बड़ा कंट्री है, लेकिन वो सिर्फ एक ही टाइम जोन यूज़ करते हैं, क्योंकि किसी चाइना के किसी भी कंट्री में चले जाएँ वहाँ पर सेम टाइम हो रहा होगा, जैसे पाकिस्तान है पाकिस्तान में भी सेम टाइम हो रहा होगा, लेकिन रशिया एंड US ये दीज आर ऑल्सो द लार्ज कंट्रीज़ बट दे हैव 9 टाइम जोन, ठीक है, इनकी हर कंट्री में मतलब थोड़ा थोड़ा डिफरेंस आएगा, तो ये इनके पास जो टाइम जोन है वो 9, सही, रशिया एंड USA का जो टाइम जोन आएगा उसमें फ़र्क आएगा, दे हैव 9 टाइम जोन, ये याद रखेगा MCQs के लिए, रशिया एंड द USA आज लार्ज कंट्रीज, दे ईच हैव 9 डिफरेंट टाइम जोन, वाइल चाइना इज़ आल्सो अ लार्ज कंट्री बट इट ओनली यूज़ 1 टाइम जोन, ठीक है, चाइना भी लार्ज कंट्री लेकिन वो एक ही टाइम जोन यूज़ करता है, रशिया और USA वो 9 टाइम जोन को यूज़ करें। अच्छा, इसके बाद आपके पास ये इसमें भी एक एक्टिविटी है, ये सारी एक्टिविटीज़ हमने फिजिकल क्लासेस जब हम अटेंड कर रहे थे उसमें की थी, ठीक है, पेज नंबर 52 पे भी, पेज नंबर 53 पे भी एक्टिविटी हमने की थी क्लास के अंदर, जिसमें आपको डिफरेंट टाइम जोन्स बताए गए थे और उनको आपने
डिफ्रेंशिएट करके लिखना था, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो इसके अंदर टॉपिक आया था वो था द वर्ड्स प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। तो वर्ल्ड को डिवाइड भी किया गया है प्लांट्स और एनिमल्स के लिए। आपने देखा होगा कि डेजर्ट में जो एनिमल्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, पोलर साइड के एनिमल्स जो हैं वो डिफरेंट हैं, कोल्ड साइड, जैसे पेंगुइन है, पेंगुइन कहाँ रहती है, वो कोल्ड एरियाज में रहना पसंद करती है। डेजर्ट्स के अंदर ज़्यादातर लीजर्ट्स और रेप्टाइल्स वगैरह आपको मिलते हैं, और जो सी साइड एरियाज होते हैं वहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के एनिमल्स होते हैं। इसी तरीके से प्लांट्स भी हर जगह के डिफरेंट होते हैं। कैक्टस है जैसे कि वो मोस्टली क्या होता है, वो डेजर्ट में होता है, ठीक है। जिन प्लांट्स को बारिश की नीड नहीं होती, जहाँ बारिशें नहीं होती वहाँ पे वो सर्वाइव कर लेते हैं, लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिन्हें बारिश की नहीं होती, जैसे कि क्रॉप्स वगैरह होती हैं, तो यहाँ पे इनको बारिश ज़्यादा चाहिए, मतलब नॉर्मल रेनफॉल होना चाहिए, तो वहाँ ग्रास लैंड के अंदर ग्रो करती हैं। तो इस तरीके से जो प्लांट्स एंड एनिमल्स के हिसाब से अगर वर्ल्ड को डिवाइड किया जाता है तो हम उसे कहते हैं बायोम्स, ठीक है। बड़ा एरिया और ट्रीज बहुत कम होते हैं, लार्ज एरिया ऑफ ग्रास और ट्रीज़ जो होंगे वो बहुत कम होते हैं, फ्यू ट्रीज़ या बहुत स्मॉल ट्रीज़ यहाँ पे ग्रो होते हैं सवाना के अंदर, राइट। इसके बाद है चपराल। चपराल का जो क्लाइमेट होता है यहाँ पे मोस्टली हॉट एंड ड्राई होता है, ठीक है। और जो बारिश होती है वो सिर्फ 2 और 4 मंथ्स के दरमियान ही होती है, ओनली 2 और 4 मंथ्स, जो वो हम कहते हैं उसको चपराल। चपराल को इसके अंदर रेड कलर से शो किया गया है, अपने पास मैप में भी देख सकते हैं किस जगह का किस जगह की बायोम किस तरह की है, ठीक है। चपराल जो है वो हॉट एंड ड्राई विथ रेन ओनली फॉलिंग ड्यूरिंग 2 to 4 मंथ्स। रेनफॉल जो होती है वो सिर्फ 2 से 4 मंथ के दरमियान ही होती है। ठीक है, ये आपके पास है कौन सा चपराल। इसके बाद नंबर 4 डेजर्ट। डेजर्ट आपको पता है कि लिटिल रेनफॉल, जहाँ बारिश है नहीं होती या बहुत कम होती। सही है, ये भी आपको इसमें रीड करेंगे आप पेज नंबर 54 और 55 पे, यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के आपको बायोम्स बताई हैं, रेन फॉरेस्ट, सवाना, डेजर्ट, चपराल, ग्रासलैंड, डेशेरियस फॉरेस्ट एंड कॉनीफेरस फॉरेस्ट एंड टंड्रा, ठीक है। ये सारी टाइप्स के जो फॉरेस्ट हैं हमने क्लास में भी डिस्कस किए थे। इसके बाद आप पिक्चर्स के जरिए भी आप देख सकते हैं कि कहाँ का क्लाइमेट, कहाँ की बायोम्स किस तरह की, ठीक है। आपके बुक में है ये पेज नंबर 54 और 55 पर है, इसे सही से रीड करेंगे एमसीक्यूज़ के लिए, कि एमसीक्यूज़ में अगर कहीं भी लिखा हुआ आ जाए कि डैश हैज़ लिटिल रेनफॉल, तो आप क्या लिख देंगे उसमें कि डेजर्ट्स हैज़ लिटिल रेनफॉल, राइट। अच्छा, इसके बाद वर्ल्ड को जैसे हम स्केल करते हैं ना, कितने किलोमीटर का डिस्टेंस है, कितने किलोमीटर का रास्ता है, तो वो डिस्टेंस को बताने के लिए हमें क्या करनी पड़ती है, उसकी स्केलिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो स्केलिंग जब हम करते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं कि अपने पास से मेजर कर लेते हैं, इमेजिन कर लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक का रास्ता 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो उसको जब हम डिवाइड कर देते हैं किलोमीटर में, क्योंकि मैप पे स्केल क्या हो सकता है, वो इतना बड़ा स्केल तो आप ड्रॉ नहीं कर सकते, तो वर्ल्ड को जो है स्केलिंग कर दी जाती है ताकि ईजीली डिस्टेंस का अंदाज़ा हो सके कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है। क्या है वर्ड इज स्केल, द स्केल ऑन अ मैप टेल यू हाउ फार अ डिस्टेंस मेजर ऑन द मैप इज इन द रियल वर्ल्ड। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आपको आपसे पूछा जाता है कि कितने एरिया का कितना रास्ता है, कितना नहीं है, जैसे आपसे बोला जाए 1 किलोमीटर 200 किलोमीटर, तो इसको स्केलिंग कर दी जाती है, ठीक है। 1 किलोमीटर का मतलब है कि अब वो स्केल के हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये हो सकता है मे बी 200 किलोमीटर और मे बी 400, तो यहाँ पे डिवाइड कर दिया जाता है सेंटीमीटर को। जैसे हम मैप पे इतने किलोमीटर्स को तो ड्रॉ नहीं कर सकते, तो हम सेंटीमीटर को स्केल के ज़रिए ड्रॉ करते हैं। तो जैसे आप अगर डिस्टेंस आपसे आपको बताया जा रहा है कि यहाँ पे पाकिस्तान है, पाकिस्तान से लेके किसी और कंट्री का जो रास्ता है वो आ रहा है अगर 1 सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये नहीं कि 1 सेंटीमीटर ही, वहाँ पर स्केल को शो कर दिया जाता है नीचे कि 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 200, 400 और 500। तो आप ईजिली पता चल जाता है कि यहाँ से यहाँ तक अगर आप डिस्टेंस मेजर कर रहे हैं तो कितना किलोमीटर का रास्ता आ रहा है, ठीक है। तो हर जगह के जो स्केल होते हैं वो हर मैप के उनकी नीड के हिसाब से डिफरेंशिएट कर दिए जाते हैं। इसके बाद आप पेज नंबर 59 पे आपके पास एक एक्टिविटी है जिसमें मैचिंग करनी थी आपको, मेज द 2 पार्ट्स ऑफ ईच सेंटेंसेस सो इट मेक्स सेंस, ठीक है। तो यहाँ पर आप मैच कर लेंगे, आपसे मैंने कहा भी था कि आप जब चैप्टर रीड करेंगे तो आपके लिए मैचिंग जो होगी वो
उसके अंदर आसानी होगी। तो जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5 लाइन्स में आपको बता देती हूँ। एशिया इज़ अ कॉन्टिनेंट, ठीक है। पाकिस्तान इज़ अ, पाकिस्तान कहाँ पे है, और ये सारी चीज़ें आपको देखें मैप, पेज नंबर 59 आप देख लें यहाँ पे मैचिंग। आपने ये अपनी बुक में ही सॉल्व करनी है, ठीक है। ये मैंने आपको बुक में ही सॉल्व करवाई थी, इसे जब आप बुक चैप्टर रीड करेंगे तो आप इजीली इसे सॉल्व कर लें। तो यहाँ पे ये चैप्टर नंबर 5 आपका क्या हो गया, कम्प्लीट। ये सारा वर्क हमने कॉपी में कर लिया था। अब हम आ जाते हैं चैप्टर नंबर 8, द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, इस चैप्टर के नाम से ही आपको जैसे अंदाज़ा हो रहा है कि आज़ादी के लिए जंग। तो ये बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक है। अभी हम अपनी वर्ल्ड के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है ना। अभी हमने सारी चीज़ें वर्ल्ड के अकॉर्डिंग पढ़ी थी। अब हमने स्टार्ट लिया है न्यू चैप्टर का, द वार ऑफ इंडिपेंडेंस। ये आपके पास फाइनल टर्म का कॉन्टेंट है। इसे हमने फिजिकल क्लास में नहीं पढ़ा था, तो हम इसकी पहले रीडिंग भी करेंगे, फिर मैं आपको इसको एक्सप्लेन भी करूँगी कि इस चैप्टर में आपने क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसकी थोड़ी सी स्टोरी बता देती हूँ। द वार ऑफ इंडिपेंडेंस के अंदर ये बात की जा रही है आज़ादी से पहले की जंग की। जैसे आज जब हमारा पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान जब एक ही कंट्री थे, तो इन पे जिनकी हुकूमत थी, रूल करते थे, वो थे ब्रिटिश, ठीक है। ये बात हो रही है 1857 की। कौन से ईयर की बात हो रही है, 1857 की, ठीक है। पाकिस्तान तो जैसे आपको मालूम है 1947 में बना है, तो ये इससे भी कितनी पुरानी बात है, 100 ईयर्स और 90 ईयर्स पहले की बात है 1857। उस वक्त किसकी हुकूमत थी, ब्रिटिश की हुकूमत थी। उस वक्त ब्रिटिश हुकूमत करते थे, ठीक है। और वो क्या करते थे, वो जो उन्होंने क्या क्या चीज़ें बनाई थी, वो हम सारी इस चैप्टर में पढ़ेंगे। फिर किस तरीके से हिंदू और मुसलमानों ने उनके खिलाफ जैसे जंग लड़ी, फिर इस तरह से आज़ाद करवाने की कोशिशों में लग गए, जद्दोजहद में लग गए, ताकि वो पाकिस्तान को एक आज़ाद मुल्क हासिल कर सकें, पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क की सूरत में उनको मिल सके, एक अलहदा कौम मिल सके। तो द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी थोड़ी सी रीडिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको चैप्टर की मेन लाइन्स बता देती हूँ कि इसमें क्या क्या है। नाउ सी इन योर बुक पेज 80, ठीक है। द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, मैंने अभी बताया आपको ये कौन से ईयर की बात की जा रही है, 1857 की बात की जा रही है। 1857 में क्या हुआ था, बाय 1857 द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी रूल्ड मोस्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। इट बिल्ट रेलवेज, न्यू रोड, कैनाल्स एंड पोर्ट्स, दीज कैरीड गुड्स टू ट्रेड एज वेल एज सोल्जर। 1857 में जो ब्रिटिश जो रूल करते थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने रेलवे लाइन्स बनाई थी, रोड्स बनाए, कैनाल्स बनाई और पोर्ट्स बनाए थे, ठीक है। इमेजिन सेंडिंग मैसेज अक्रॉस द सब कॉन्टिनेंट विथ नो फोन्स, द ब्रिटिश बिल्ड द टेलीग्राफ हेयर। ये उस टाइम की बात की जा रही है जब टेलीफोन्स वगैरह कुछ भी नहीं थे, तो ब्रिटिश ने ही टेलीग्राफ बनाए थे। तो इसको अंडरलाइन कर लेंगे आपके, ब्रिटिश ने क्या क्या चीज़ें बनाई थी, रेलवे लाइन बनाई, रोड्स बनाए, कैनाल्स बनाए एंड पोर्ट्स बनाए। इसके अलावा टेलीग्राफ भी ब्रिटिश ने ही बिल्ड किए थे इन 1857 में, सही है। और इन सब चीज़ों को पे करने के लिए, उन सब चीज़ों को बनाने के लिए वो क्या करते थे, टू पे फॉर ऑल दीज द कंपनी टैक्स द पीपल हेयर मोर एंड मोर। तो जो कंपनी थी वो लोगों से क्या करती थी, पे टैक्स लिया करती थी, टैक्स की फॉर्म में जो है ये सारी चीज़ें उनके पास पैसे मनी को सेव करते थे और उस पैसों से ये सारी चीज़ें बिल्ड करते थे, ठीक है। मैं आपको शॉर्ट रिव्यू बता रही हूँ इस चैप्टर का, ये आप रीडिंग फिर आप खुद करेंगे, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग थी आपके पास ट्रबल इन द ब्रिटिश आर्मी। अच्छा, ब्रिटिश आर्मी में क्या हुआ था, किस तरीके से लड़ाई झगड़े हुए थे, झगड़ा शुरू हुआ था। द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनीज आर्मी हैड मोर इंडियन देन ब्रिटिश सोल्जर्स, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर उस टाइम पे इंडियन सोल्जर्स की तादाद बहुत ज़्यादा थी, लेकिन फिर क्या हुआ कि आर्मी ने, ब्रिटिश आर्मी ने क्या किया, फॉर अ लॉन्ग टाइम द आर्मी अलाउड फॉर देयर रिलीजियस कस्टम्स एंड पेड देम। काफ़ी टाइम तक तो उनको पे वगैरह अच्छी मिला करती थी, लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ, देन द आर्मी चेंज द इंडियन सोल्जर्स वर्क एंड पे। उसके बाद जो आर्मी थी उसने क्या की, उनकी जो इंडियन सोल्जर्स की वर्क और पे थी उनको चेंज कर दिया, उनको कम कर दिया, जिसकी वजह से जो सोल्जर्स थे वो अनहैप्पी थे, खुश नहीं थे, सही है। नेक्स्ट है, इसके बाद जब ये सोल्जर्स ने क्या किया, इसके अलावा उनके साथ क्या हुआ था, द आर्मी गोट न्यू गन्स, ठीक है। जो बेसिक रीज़न था लड़ाई का, इंडिया ब्रिटिश के साथ जो बेसिक रीज़न उनकी लड़ाई का था, एक बात तो यही थी कि उनको उनकी पे नहीं दी जा रही थी और उनके जो अहदा थे वो उनको कम कर दिए गए थे, ठीक है ना। इसके अलावा जो दूसरा रीज़न था वो क्या था, गन, जो गन पाउडर में कार्ट्रिज जो यूज़ किया जा रहा था, उनको मालूम हुआ कि वो ग्रीस से बना हुआ है। और ये ग्रीस कहाँ से आ रहा है, कि ग्रीस
जो है वो ग्रीस वाज मेड फ्रॉम एनिमल फैट। जो ग्रीस है वो किससे बनाया गया है? एनिमल फैट से बनाया गया है। मुस्लिम्स सोल्जर्स रिफ्यूज टू टच इट इन केस इट वाज फ्रॉम पिग्स। जैसे आपको मालूम है पिग्स जो है हमारे यहाँ क्या है, हलाल नहीं है पिग्स, तो पिग्स को हम टच नहीं कर सकते। तो मुस्लिम्स को लगा कि जो ये ग्रीस है ये कहाँ से आ रहा है, ये पिग्स से बनाया जा रहा है। जबकि हिंदूज रिफ्यूज टू टच इट इन केस इट वाज फ्रॉम काउज। हिंदूज ने इसलिए उसको टच करने से रिफ्यूज़ कर दिया कि वो समझ रहे थे कि ये ग्रीस जो बनाया गया वो काव फैट से बनाया जा रहा है। ठीक है, वो काव को क्योंकि होली मानते हैं, मुकद्दस जानवर है उनका काव, तो वो इसको टच नहीं करना चाहते थे। तो बेसिक रीज़न जो उनकी लड़ाई का था वो यही था कि उन्होंने इस गन पाउडर को हाथ लगाने से मना कर दिया। तो इस नतीजे में कितने सोल्जर्स थे? तकरीबन 85 डिसऑबिडेंट सोल्जर्स थे जिनको प्रिजन कर दिया गया, कैद कर दिया गया था। ठीक है, उनके यूनिफॉर्म्स उनसे ले लिए गए थे, उनके यूनिफॉर्म्स एंड शूज़ जो उनके, जिसे आपने देखा इस पिक्चर में, जिनका यूनिफॉर्म नज़र आ रहा है आपको, जिस तरह से ये पहने हुए हैं यूनिफॉर्म, तो ये जो यूनिफॉर्म है उनसे ले लिए गए थे। जब उन्होंने रिफ्यूज़ किया गन पाउडर्स को हाथ लगाने से, तो उनसे ये यूनिफॉर्म उनसे ले लिया गया। ठीक है, उनको कैद में डाल दिया गया। जब उनको कैद में डाला गया तो उनके कैद में जाने की वजह से इंडियन सोल्जर्स ने क्या किया, फिर उनसे कैद से उनको कैसे रिहाई दिलाने के लिए इंडियन सोल्जर्स एट मेरिट ब्रोक इनटू द प्रिजन एंड सेट द फ्री 85 डिसऑबिडेंट सोल्जर्स एंड 800 अदर प्रिजनर्स। तो इंडियन सोल्जर्स ने फिर उन 85 डिसऑबिडेंट सोल्जर्स को आज़ाद कराने के लिए जंग का आगाज़ कर दिया। सही, उसके नतीजे में और बहुत सारे प्रिजनर्स थे उनको भी आज़ादी मिल गई। तकरीबन 800 दूसरे कैदी भी थे जिनको आज़ादी मिली। देयर वॉज फाइटिंग एट द फोर्ट। ये जो फाइटिंग हुई थी ये फोर्ट के पास हुई थी, जैसे आपने पिक्चर में भी देख रहे हैं, इंडियन सोल्जर्स अटैकिंग अ ब्रिटिश आर्मी बेस इन 1857। 1857 में जो है इंडियन आर्मी ने क्या किया है, इस पर अटैक किया। जब ये वार हुई तो मैनी इंडियन एंड यूरोपियन सिविलियंस वर किल्ड एंड यूरोपियन ऑफिसर्स होम वर सेट ऑन फायर। इस वार के नतीजे में बहुत सारे आम शहरी भी जो थे, यूरोपियन भी थे, कुछ इंडियंस भी थे, तो वो सारे के सारे क्या हो गए, किल हो गए। ठीक है, मारे गए बहुत सारे बेगुनाह कैदी। सिविलियंस किसे कहते हैं? आम शहरी को कहते हैं। तो बहुत सारे आम शहरी ऐसे भी थे जो इस वार के नतीजे में, इस जंग के नतीजे में ज़ख्मी हुए और किल हुए। ठीक है, और यूरोपियंस ऑफिसर्स के घरों को जो इंडियंस थे उन्होंने क्या कर दी, आग लगा दी। यहाँ पर इंडियंस के अंदर पाकिस्तानी और हिंदू, मतलब मुस्लिम और हिंदू अभी दोनों शामिल है, क्योंकि उस वक्त तक पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था, तो हिंदू और मुस्लिम एक ही थे, एक ही तरह से ट्रीट करते थे। उन दोनों का मकसद सेम था, ब्रिटिश से आज़ादी। सही, मैनी इंडियन सोल्जर्स स्टेशन से डेली ज्वाइन द टेक ऑन द फोर्ट, अदर्स डिड नो बट दे डिड नॉट ट्राई टू स्टॉप इट। ठीक है, बहुत सारे इंडियन सोल्जर्स ने क्या किया था उस वक्त, अटैक किया था, ज्वाइन किया फोर्ट पे, क्ले पे अटैक किया, लेकिन क्या कर सके, वो इस वार को स्टॉप नहीं कर सके थे और ये वार कंटिन्यूसली चलती रही। ठीक है, उस टाइम पे जो हुकूमत थी वो लास्ट मुगल बादशाह की थी, बहादुर शाह जफर की थी, लेकिन वो बहादुर शाह जफर की हुकूमत नहीं रही थी, बल्कि ज़्यादातर लोग जो थे वो जो बहादुर शाह जफर थे वो उस वक्त पेंशन पे रह रहे थे। ठीक है, जो क्या लिखा देखें, द इंडियन सोल्जर्स टुक दिल्ली, द लास्ट मुगल एम्पायर बहादुर शाह जफर लिव्ड इन द पैलेस देयर। उस टाइम में जो बहादुर शाह जफर थे वो महल में तो रहे थे, लेकिन हुकूमत उनकी नहीं थी, बल्कि जो इंडियंस थे उनको क्या कर रहे थे, ही नो लॉन्गर हैड एन एम्पायर एंड द ब्रिटिश पेड हिम अ पेंशन। ठीक है, जो ब्रिटिश थे उनको क्या कह रहे थे, वो पेंशन दिया करते थे। द इंडियन सोल्जर्स नेम हिम एम्पायर ऑफ ऑल इंडिया, ही डिड नॉट वॉन्ट दिस बट इट वॉज हार्ड फॉर हिम टू से नो। उस टाइम इंडियंस की ख्वाहिश थी कि वो जंग लड़ें, लेकिन वो दिल से नहीं चाहते थे बहादुर शाह जफर जंग लड़ना, लेकिन वो इंडियंस क्योंकि उस टाइम उन्हीं की हुकूमत थी, वही आखिरी मुग़ल बचे थे, तो उन्होंने उनको उनसे मना नहीं किया गया। उनके लिए बहुत मुश्किल था कि वो ये मना कर सकें। इसके बाद जो ये एक्टिविटी है आपके पास कॉन्टेंट में सॉल्व कर दी गई है, इसके अंदर आपको क्या करना है, कॉपी द सेंटेंस इंटू योर नोटबुक, राइट ट्रू और फॉल्स। ठीक है, आफ्टर ईच सेंटेंस करेक्ट द फॉल्स सेंटेंसेस। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये सारे सेंटेंसेस जो हैं देखने हैं कि ये करेक्ट हैं, राइट हैं, ट्रू हैं, फॉल्स हैं। अगर फॉल्स हैं तो आप यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे, ठीक है, और इसको करेक्शन करके नीचे दोबारा इसको रीराइट करेंगे, अगेन राइट करेंगे। लेकिन अगर ये ट्रू हैं तो आप इसके आगे सिंपल ट्रू लिख देंगे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल खबर द ब्रिटिश वर रेडी फॉर एन अटैक बाई इंडियन सोल्जर, तो क्या ये सही है? ये सही नहीं है, ये फॉल्स है। ब्रिटिश जो है वो रेडी नहीं थे अटैक के लिए, ठीक है ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉल्स और इसको रीराइट करके नीचे लिखेंगे द ब्रिटिश वर नॉट रेडी
फॉर एन अटैक बाय इंडियन सोल्जर्स। ठीक है, इसी तरीके से आपको ये पूरे फोर ट्रू फॉल्स करने ही आपके पास कंटेंट में सॉल्व्ड है। अच्छा, क्वेश्चन पढ़ते जब आप कंटेंट में करेंगे तो कंटेंट में करते हुए आपने क्वेश्चंस को पहले पढ़ना, क्योंकि कंटेंट में क्वेश्चन नहीं दिए, सही। इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास फाइटिंग फॉर इंडिपेंडेंस एंड द ब्रिटिश रूल एंड अ ब्रिटिश क्वीन एज एम्प्रेस। ठीक है, जब मैंने आपको बताया अभी जैसे दिल्ली के अंदर जो फाइट वगैरह हुई, उसके बाद फिर दोबारा से ब्रिटिश की हुकुमरानी आ गई थी, ब्रिटिश रूल आ गई थी। द ब्रिटिश राज रूल बिगेन इन 1858। ये 1857 का भी हमने जिक्र किया था। अब 1858 के अंदर दोबारा से ब्रिटिश रूल ने आके हुकूमत शुरू कर दी थी। ठीक है, एज वेल एज इंडिया ब्रिटेन रूल द लैंड दैट आर नाउ पाकिस्तान बांग्लादेश एंड बर्मा। इंडिया के साथ साथ ब्रिटिश की जो हुकूमत थी वो बांग्लादेश में भी थी, पाकिस्तान में भी थी और बर्मा में, क्योंकि ये सारे के सारे पहले एक ही का पार्ट थे, एक ही कंट्री के हिस्से थे। दिस वॉज ऑल कॉल्ड इंडिया। ये पूरा जो है इंडिया कहलाता था। ठीक है ना, इट बिकम अ ब्रिटिश कॉलोनी एंड पार्ट ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर। द ब्रिटिश क्वीन विक्टोरिया बिकेम एम्प्रेस ऑफ इंडिया। तो उन्होंने भी ये सारी, क्योंकि ब्रिटिश कॉलोनी के हिस्से में आते थे, तो उन्होंने वहाँ पे जो क्वीन को बनाया था, एम्प्रेस जिसको बनाया था, वो थी क्वीन विक्टोरिया। इसको आप अंडरलाइन कर लेंगे, द ब्रिटिश क्वीन विक्टोरिया। ठीक है, ये नेम आपको याद होना चाहिए एमसीक्यूज के लिए, कि शी वाज द एम्प्रेस ऑफ इंडिया इन 1858। द ब्रिटिश क्वीन वाज द एम्प्रेस ऑफ इंडिया बट शी नेवर विजिटेड द सब कॉन्टिनेंट। लेकिन उन्होंने कभी सब कॉन्टिनेंट का विजिट नहीं किया था। सब कॉन्टिनेंट के अंदर कौन कौन से कंट्री थे? बांग्लादेश, पाकिस्तान एंड बर्मा। उन्होंने कभी इसका विजिट नहीं किया था। इसकी वजह से उन्होंने एक अपने लिए सेक्रेटरी को रखा था, उनका नाम था अब्दुल करीम। ठीक है, अब्दुल करीम जो थे वो उनके सेक्रेटरी थे, वो उनको सारी डिटेल्स जो है वो सब कॉन्टिनेंट के बारे में बताया करते थे। क्वीन विक्टोरिया हैड टू इंडियन मुस्लिम्स वर्किंग इन हर पैलेस। वन ऑफ देम वाज अब्दुल करीम, ही बिकेम अ सेक्रेटरी फॉर द क्वीन एंड टॉट हर उर्दू। ठीक है, वो उनको उर्दू भी सिखा देते और उनको सब कॉन्टिनेंट के बारे में सारी नॉलेज भी देते थे कि क्या क्या सब कॉन्टिनेंट में हो रहा है। राइट, इसके बाद ये आपने देखा हुआ स्टेचू। ठीक है, दिस स्टेचू ऑफ क्वीन विक्टोरिया यूज टू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ फ्रेरे हॉल। पहले जो ये क्वीन स्टेचू था ये कहाँ रखा गया था? फ्रेरे हॉल के बाहर रखा गया था जब तक ब्रिटिश रूल करते थे। लेकिन आफ्टर डेट, उसके बाद क्या हुआ, वहाँ से जब हम आज़ाद हो गए, जब हमारा अलग मुल्क बन गया, पाकिस्तान बन गया, तो उनका स्टेचू यहाँ से हटा के म्यूजियम में रख दिया गया है। ठीक है, अब ये स्टेचू कहाँ है? द क्वीन स्टेचू इज इन म्यूजियम। अब ये स्टेचू म्यूजियम में रखा गया है। ठीक है, अब इसके बाद आप यहाँ पे क्वेश्चंस देख रहे हैं, थ्री क्वेश्चंस हैं ये, फोर राइट, लेकिन कंटेंट के अंदर थ्री के आंसर आए, तो क्वेश्चन नंबर थ्री को आप यहाँ से कट कर देंगे। ये जो कंटेंट के अंदर क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है वो क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर थ्री नहीं है। ठीक है, इसे आप कट कर देंगे। नंबर वन, हु बिकेम इम्प्रेस ऑफ इंडिया? तो क्वीन विक्टोरिया बिकेम इम्प्रेस ऑफ इंडिया। व्हाट डिड अब्दुल करीम टीच हर? अब्दुल करीम टॉट हर उर्दू। एंड वाई इज द स्टेचू ऑफ द क्वीन नाउ इन अ म्यूजियम? बिकॉज नाउ वी आर इंडिपेंडेंट, सो द क्वीन स्टेचू इज इन म्यूजियम। ठीक है, ये सिंपल से क्वेश्चन आंसर थे जो आपके पास कॉन्टेंट में, क्वेश्चन नंबर थ्री को आप कट कर देंगे। राइट, यहाँ पे आपका चैप्टर, हमने चैप्टर अपना कंप्लीट कर लिया, द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, चैप्टर नंबर एट, द वार ऑफ इंडिपेंडेंट, यहाँ पे जो है आपका कंप्लीट हो गया। राइट, अब आपको क्या करना है, इसके एक्टिविटीज़ जितनी भी हैं, क्वेश्चन आंसर जो हैं वो मेमोराइज करने। ठीक है, होमवर्क के अंदर आप असेसमेंट में ले लेंगे मेमोराइज चैप्टर नंबर फाइव एंड चैप्टर नंबर एट, ऑल क्वेश्चन आंसर। ठीक है, और कुछ क्वेश्चन आंसर असेसमेंट नंबर टू के लिए हैं, जो मैं क्वेश्चन आंसर है वो बोर्ड पे लिख रही हूँ। ठीक है, उसे आप नोट डाउन कर लेंगे, मेमोराइज करेंगे और अपने पास सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन भी आपको क्या करना है, रीड करना है, क्योंकि आप एग्जाम्स के टाइम पे क्या करते हैं, क्वेश्चंस को पहचान नहीं पाते हैं। ठीक है ना, आपको ये नहीं मालूम होता कि इसका क्वेश्चन क्या है और आंसर क्या है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ क्वेश्चंस के पेज नंबर मेंशन कर रही हूँ। आप बुक में जाएंगे, अपनी बुक पे पेज नंबर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर निकालेंगे और फिर उसे सॉल्व करेंगे, मेमोराइज करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन है एमसीक्यूज के लिए। आपको क्या करना है, चैप्टर अच्छे तरीके से रीड करना है। आपको पता है एमसीक्यूज कहीं से भी आ जाती हैं। ठीक है, उसके बाद ये आपके असेसमेंट है, क्वेश्चंस अपने पास नोट डाउन कर लें। पेज नंबर 49, पेज नंबर 59, 81, 83 एंड 86, ये फाइव क्वेश्चंस हैं असेसमेंट नंबर टू के अंदर। इंक्लूड किसमें? टू चैप्टर्स में इंक्लूड है। ठीक है, चैप्टर नंबर फाइव एंड चैप्टर नंबर एट, तो आप इसे मेमोराइज भी करेंगे। हाँ, होमवर्क में आप लिख लें, अपने पास नोट डाउन कर लें, होमवर्क मेमोराइज चैप्टर फाइव एंड एट।
ठीक है, यहाँ पे हमारे पास फोर चैप्टर वर्ल्ड वॉच के कंप्लीट हो गए, ठीक है, चैप्टर नंबर 1, 3, 5 एंड 8। अब हमारे पास रहेगा चैप्टर नंबर 9 एंड एटलस पोर्शन, ठीक है ना, वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसको स्टडी करेंगे, ठीक है। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।